कि वोल्फ सिर्फ एक शिकारी नहीं बल्कि बहुत इंटेलिजेंट और रॉयल जानवर भी है। वोल्फ हमेशा पैक के साथ रहता है और टीम वर्क उनकी सबसे बड़ी ताकत होती है। इनकी वॉल यानी चीख 10 किलोमीटर दूर तक सुनी जा सकती है। हर पैक का अपना लीडर होता है और हर मेंबर का एक रोल होता है। वोल्फ अपने बच्चों की हिफाजत बहुत हिम्मत से करते हैं। ये हमें सिखाते हैं कि ताकत सिर्फ अकेले होने में नहीं बल्कि एक साथ रहने में होती है। वोल्फ सिर्फ जंगल का जानवर नहीं, वफादार और स्ट्रेटजी की मिसाल है।